अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है नईम यूसुफ और आज मैं आपको अपना गेमिंग पीसी जो कि एक बजट गेमिंग पीसी है उसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बताऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले चीज़ हम अपना प्रोसेसर लेंगे। हमने प्रोसेसर लिया है Ryzen 5 2600 जो कि 6 कोर 8 थ्रेड में आता है, जो कि इंटेल के मुकाबले में बहुत बेहतरीन है। इंटेल सिंगल थ्रेडेड परफॉर्मेंस में आगे है, ये मल्टी कोर परफॉर्मेंस में आगे है। अगर आप सिर्फ गेमिंग में यूज़ करना चाहते हैं, गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, बिल्कुल कोई और काम नहीं करना चाहते हैं, तो आप इंटेल का ले सकते हैं। लेकिन अगर आप मल्टी कोर उसका यूज़ करना चाहते हैं, मल्टी थ्रेडिंग काम करना चाहते हैं, तो ये बेहतरीन प्रोसेसर है, क्योंकि इसके अंदर 6 कोर हैं, 8 थ्रेड हैं, पर कोर में 2 थ्रेड दिए गए हैं। और इंटेल के जो हैं वो इससे प्राइस रेंज उसकी हाई है, लेकिन काम वो बिल्कुल इससे थोड़ा कम कर रहा है। सिंगल थ्रेडेड में परफॉर्मेंस उसकी ज़्यादा है, लेकिन मल्टी कोर में उसकी परफॉर्मेंस थोड़ी है। लेकिन अगर हम राइजन की बात करें, राइजन के 6 कोर 12 थ्रेड हैं, जो कि एक बेहतरीन मल्टी कोर परफॉर्मेंस दे रहा है। अगर आप स्ट्रीमिंग करना चाहते हैं, गेमिंग के साथ साथ स्ट्रीमिंग करना चाहते हैं 1080p 60 फ्रेम पर सेकंड के लिए, तो ये बेहतरीन CPU है। चले हम शुरू करते हैं अपने मदरबोर्ड से। मदरबोर्ड हमने लिया है Asus Strix B450F गेमिंग मदरबोर्ड है, जो कि बेहतरीन मदरबोर्ड है, अच्छी प्राइस रेंज में आपको मिल जाएगा। मैंने ये मदरबोर्ड इसलिए चूज़ किया है क्योंकि ये गेमिंग के लिए अच्छा है, गेमिंग के लिए और ओवरक्लॉकिंग के लिए बहुत बेहतरीन मदरबोर्ड है, अच्छी प्राइस रेंज में है। और इसके मदरबोर्ड की एक और ख़ासियत ये है कि अगर इन फ्यूचर में अगर अपना प्रोसेसर जो है वो अपग्रेड करना चाहता हूँ, जो कि नए लॉन्च हुए प्रोसेसर AMD के Ryzen के, तो आसानी से ये इस मदरबोर्ड के ऊपर यूज़ होंगे, चलेंगे, बिल्कुल कोई मसला नहीं होगा। आपको नया मदरबोर्ड लेना नहीं पड़ेगा क्योंकि ये बेहतरीन मदरबोर्ड है। तो आए हम अपने ग्राफिक्स कार्ड पे आ जाते हैं। ग्राफिक्स कार्ड मैंने लिया है MSI का आर्मर RX 580, जो कि 8GB एडिशन है और UC एडिशन है। इसे ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं, बेहतरीन गेमिंग कार्ड है ये, जो कि 2019 की तमाम गेमें जो हैं वो अल्ट्रा या हाई सेटिंग में 1080p 60 फ्रेम पर सेकंड पे ये चला सकता है, इतना कैपेबल है ये कार्ड। तो अगली चीज़ पे हम बात करेंगे अपनी जो है कि है रैम मैंने ली है G.SKILL की TridentZ 8GB। मैंने ये दो मॉड्यूल लिए हैं 8 GB के, जो कि 3000 MHz है, जो कि एक बेहतरीन रैम है, बेहतरीन प्राइस रेंज में आपको मिल जाएगी। बाज़ार से लेंगे, अगर यहाँ ऑनलाइन शॉप से लेंगे एक ही रेट है, लेकिन बेहतरीन चीज़ है। 8 GB में आ रही है आपको। अगर आप सादी लेंगे वो 2 या 3 हज़ार रुपये सस्ती होगी, लेकिन अगर आप 2 या 3 हज़ार रुपये जो हैं वो ऐड करके 8 GB में लेंगे तो आपका सिस्टम में 8 GB लाइटिंग भी होगी। तो अगली चीज़ पे हम बात करेंगे अपनी सप्लाई पे। सप्लाई मैंने ली है कूलर मास्टर की MWE 650 वाट, जो कि फुली मॉड्यूलर है, 80+ गोल्ड है, जो कि एक बेहतरीन पावर सप्लाई है, बेहतरीन प्राइस रेंज में आपको मिल जाएगी एक बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करने के लिए, जो कि पाकिस्तान के लिए है। पाकिस्तान में आपको पता है लोड शेडिंग और दूसरी चीज़ें भी होती हैं, लोड ज़्यादा हो गया कम हो गया, जिसकी वजह से आपका कंप्यूटर की सप्लाई या आपका मदरबोर्ड ख़राब होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस वजह से मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप सस्ती सप्लाई या कोई कम कीमत वाली या कम वोल्टेज वाली जो है वो सप्लाई ना लगाएं। ये बेहतरीन सप्लाई है, ये मुझे बहुत ही बेहतरीन प्राइस रेंज में मिली है। ये फुली मॉड्यूलर है और 80+